हाय गाइज, आसाम राइफल्स स्पोर्ट्स कोटा रिक्रूटमेंट 2024 की नोटिफिकेशन जारी हो गई है। पोस्ट नेम जो रहेगी राइफलमैन और राइफल वुमेन ग्राउंड ड्यूटी की रहेगी। टोटल पोस्ट जो है 38 पोस्ट है। क्वालिफिकेशन जो मांगी गई है 10th पास होने चाहिए। अब प्लस आपने नेशनल और इंटरनेशनल लेवल के आपने जो है किसी स्पोर्ट्स में पार्टिसिपेट किया हो। एज लिमिट जो रखी गई है आपका मिनिमम 18 साल है और मैक्सिमम 23 साल है। अप्लाई मोड जो रहेगा आपका ऑनलाइन रहेगा। लास्ट डेट जो है अप्लाई करने की 27 अक्टूबर 2024 है। 27 अक्टूबर 2024 से पहले पहले आप इनकी ऑफिशियल वेबसाइट www.assamrifles.gov.in पर जाकर के रजिस्ट्रेशन करा सकते हैं और वहां पूरी डिटेल चेक कर सकते हैं।